Hello everyone, welcome to Education Hub. So guys, today we are going to cover the one of the majors from class 12th biology, chapter 4, which is reproductive health. So guys, we have previously covered almost all the topics from the chapter. So I request you, if you have not watched the previous videos, so please check out over my channel so that you can get a better understanding of the chapter, right? So let's begin with the today's video. Basically guys, today our first topic which we are going to discuss is infertility, right? Basically it is one of the most important and major concept of reproductive health, right? If we are talking about reproductive health, so usme ek hi bahut hi important factor hai reproductive health ka, right? So basically what is infertility? Infertility can be defined actually as the biological inability of a person to conceive child in spite of regular unprotected intercourse. इसका मतलब ये है कि एक ऐसी condition person में develop हो जाना जिसकी वजह से वो child conceive नहीं कर पा रहा है, even if he is or she is having unprotected sexual contact, right? So around the world, about you can say 40% of couples are infertile. So infertile का basically meaning क्या होगा? Infertile का basic meaning यही होगा, they are not able to conceive child, they are not able to have a child, right? So basically it is divided into major two categories, primary infertility and the secondary infertility. So primary fertility is basically what kind? इसमें ऐसे patients आते हैं या फिर ऐसे couples आते हैं जिनको कभी बच्चा था ही नहीं, यानी कि they had never been have the children in their lives, यानी कि उनको कभी बच्चा हुआ ही नहीं है, right? They are not able to conceive child even if they are having a sexual intercourse. और secondary infertility में ऐसी situation develop हो जाती है कि ऐसे couples आते हैं इस condition में कि जो पहले हमारा children जिनका हैं, यानी कि ऐसे couple जिनके एक बच्चा पहले है, but second time जब वो conceive करने की कोशिश करते हैं तो they are unable, right? So this type of condition is basically the secondary infertility condition. और अगर हम primary and secondary infertility condition में compare करें, so basically सबसे ज़्यादा cases हमारे secondary infertility के ही आते हैं all over the world, not in a particular country, but all over the world, right? So कुछ reasons भी होंगे, definitely no doubt in that, right? So कुछ reasons हैं जिनकी वजह से infertility की situation develop होती है किसी person में. So अब हम एक एक करके उन्हें देखेंगे. पहली होती है physical some conditions, right? कोई disease, right? या फिर किसी drug का excessive use करना जो हमारे reproduction की capability को ख़त्म कर देता है, जैसे कि alcohol, right? एक्सेसिव अमाउंट में अगर कोई पर्सन अल्कोहल ले रहा है, सो एक कंडीशन ऐसी आएगी इसमें कि उसमें स्पर्म का प्रोडक्शन बहुत कम हो जाएगा. सो स्पर्म का प्रोडक्शन कम हो जाएगा, सो ही विल बी नॉट हैविंग द कैपेबिलिटी टू रिप्रोड्यूस, राइट? और कुछ साइकोलॉजिकल कंडीशन भी हो सकते हैं, लाइक ही इज मेंटली नॉट प्रिपेयर, और यू कैन से he is not just you know mentally secure about something. So psychological and medical conditions bhi affect karti hain. So basically it was about the infertility, right? Now is aise conditions ko revive karne ke liye, yani ki aise condition ko change karne ke liye jo parents unable hai conceive karne ke liye, unhe ki kuch you know short of हैप्पीनेस प्रोवाइड किया हमारे साइंटिफिक प्रोग्रेस ने, किसके थ्रू? असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज, इन शॉर्ट आर्ट्स के थ्रू, राइट? सो ऐसी टेक्निक्स थी
जिनको हम ऐसे बेसिकली कपल्स के ऊपर यूज़ करते हैं जिन्हें प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो रही, या फिर जो एक प्रेगनेंसी के बाद दूसरी बार कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। सो बेसिकली जो आर्ट्स होते हैं वो हमारे पहले हमारे जो पर्सन सफर होते हैं इनफर्टिलिटी से उनका डायग्नोस करते हैं कि उनमें क्या रिप्रोडक्टिव डिसऑर्डर है जिसकी वजह से वो नेचुरली कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, राइट। और ये जो आर्ट की टेक्निक है बेसिकली हमारा कुछ कम्युनिकेबल डिसीजेस के भी होते हैं जैसे एड्स हो गए, राइट। सो एड्स में अगर कोई पेरेंट है, बेसिकली अगर मेल पेरेंट है, राइट, मेल पेरेंट इज सफरिंग फ्रॉम एड्स, सो द फीमेल पेरेंट और यू कैन से द फीमेल कैन गो फॉर दिस आर्ट प्रोसेस एंड कैन हैव अ बेबी, राइट। सो कुछ टेक्निक्स हैं, कुछ पर्टिकुलर टेक्निक्स हैं, राइट। सो अब हम लोग एक ही करके वो उन पर्टिकुलर फाइव बेसिकली टेक्निक्स हैं जो टुडेज टाइम में यूज होती हैं, सो वी विल बी सीइंग दोज टेक्निक्स, राइट। फर्स्ट वन इज द मोस्ट फेमस वन, दैट इज IVF और इन विट्रो फर्टिलाइजेशन एंड इन जनरल लैंग्वेज टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोग्राम, राइट। सो बेसिकली जो ये टेक्निक होती है ये फर्टिलाइजेशन प्रोसेस के जो होता है फीमेल की बॉडी में नहीं करवाया जाता है, यानी कि फीमेल की बॉडी के बाहर हमारा फर्टिलाइजेशन तक का प्रोसेस पूरा होता है, यानी कि स्पर्म मेटिंग विद द ओवम, फर्टिलाइजेशन, राइट, जायगोट फॉर्मेशन। सो इस चीज़ को हमारा फीमेल की बॉडी के बाहर किया जाता है, जब जायगोट बन जाता है और एम्ब्रायो का फॉर्मेशन शुरू होता है तो उस एम्ब्रायो का हमारा मदर की यूट्रस में इम्प्लांट कर दिया जाता है, फॉर व्हाट पर्पस, बेसिकली फॉर प्रेगनेंसी, राइट। सो अगर हम इसके मेथड की बात करें तो वाइफ से एक ओवा निकाल लिया जाता है, या फिर कोई अगर फीमेल डोनर है तो उससे हमारा ओवा लिया जाता है, ठीक है। और जो स्पर्म है वो या तो हस्बैंड से लिया जाएगा, और अगर कोई मेल डोनर डोनेट कर रहा है तो उससे लिया जाएगा, उन्हें एक साथ रखा जाएगा, फर्टिलाइजेशन करवाया जाएगा और जायगोट का फॉर्मुलेशन होगा, ठीक है, आउटसाइड द फीमेल बॉडी। सो आउटसाइड द फीमेल बॉडी को ही हम इन विट्रो कहते हैं, सो इसीलिए इसका नाम पूरा हमारे पड़ा इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, यानी कि बॉडी के बाहर, फीमेल बॉडी के बाहर जो फर्टिलाइजेशन हो रहा है वो, राइट। सो बेसिकली इसे टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोग्राम इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये लैब में कैरी होता है, ठीक है। एम्ब्रायो जो बनता है बेसिकली वो हमारा फीमेल बॉडी के बाहर बनता है और जनरली हमारा एयर ब्लास्टोमास कंटेन करता है, तो इसीलिए जब वो ट्रांसफ़र होता है फीमेल बॉडी में आउटर एनवायरनमेंट से, सो हम इससे एम्ब्रायो ट्रांसप्लांट कहते हैं, राइट। अगर हम कुछ फैक्ट्स की बात करें जो कि हमारा इन विट्रो फर्टिलाइजेशन से रिलेटेड हैं, तो वर्ल्ड की फर्स्ट टेस्ट ट्यूब बीबी थी लुइस जॉय ब्राउन, हु वाज बॉर्न बेसिकली ऑन 12th जुलाई 1979 इन ओल्डहम, लेवस्कारिक, इंग्लैंड, राइट। और अगर इंडिया की बात करें तो कुमारी हर्षा वाज द फर्स्ट टेस्ट ट्यूब बेबी टू बी बॉर्न इन इंडिया एंड शी वाज बॉर्न ऑन 6th August 1986 एट KEM हॉस्पिटल मुंबई विद द कंसल्टेशन ऑफ डॉक्टर इंद्रा हिंदुजा, राइट। सो ये हमारा था इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। जनरली इन द मैनी ऑफ द केसेज यू विल सी अबाउट इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, कुछ मेथ से कुछ लाइबिलिटीज थी जो हमारे पीपल इसे प्रेफर नहीं करते, बट नाउ देज दीज केसेज ऑफ इन विट्रो फर्टिलाइजेशन आर इंक्रीजिंग, राइट। Now guys, we will talk about the second method, right? So second method is in vivo fertilization. Basically, in vivo fertilization is general term we call it as surrogacy. यानी कि कुछ conditions female में ऐसी होती हैं कि
उनकी यूट्रस बहुत ही वीक होती है जिससे कि वो बेबी को कैरी नहीं कर सकते, या फिर कुछ कंडीशंस आती हैं कि वो कंसीव नहीं कर पाती हैं बेबी को। सो इन वीवो फर्टिलाइजेशन में एक ऐसी फीमेल को हम लोग कंसीव करते हैं, हमें लोग असाइन करते हैं बेसिकली, जो कि हमारे लिए अपनी यूट्रस में हमारा बेबी कैरी करती है, राइट। अगर हम प्रोसेस की बात करें इसमें, तो जो दोनों हमारे जर्म सेल्स होते हैं मेल एंड फीमेल, उन्हें हम लोग आउटर एनवायरनमेंट में फर्टिलाइज करवाते हैं। जायगोट के बाद जब एम्ब्रायो बनना शुरू होता है तो उस जायगोट को हम सरोगेट मदर यानी कि दूसरी फीमेल के अंदर इम्प्लांट कर देते हैं, राइट। सो दैट वुमेन एक्ट एज अ सब्स्टिट्यूट और वो रियल मदर की जगह उस एम्ब्रायो को फीड करती है, नरिश करती है, नर्स करती है, राइट। सो यही था हमारा सरोगेसी और वी कैन से इन वीवो फर्टिलाइजेशन, बट समवेयर इट इज़ sometimes unnecessary and illegal also, because the female carrying a baby in her womb for 9 months will definitely have attachment to that baby, and it is very difficult for her to just give away the baby just after it is born. And somewhere this process is also, you know, carried out under the category of crime. People just make fool to the poor women and just, you know, give them high account money and perform the crimes. So you know, for this method I think there must be few laws maintained by the higher authorities of country so that the crimes regarding this method can be reduced. Now our next technique is gamete intrafallopian transfer, right. सो बेसिकली गाइस, इस मेथड में हमारे जो डोनर होती है फीमेल, उससे कुछ एग्स कलेक्ट किए जाते हैं एंड बेसिकली सेकेंड वुमेन के फेलोपियन ट्यूब में उन्हें ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, क्योंकि जो सेकेंड वुमेन है वो नेचुरली एग प्रोड्यूस नहीं कर पा रही है। सो आफ्टर ट्रांसफर द फर्टिलाइजेशन एंड फर्दर द अदर प्रोसेसेस आर कैरीड आउट, राइट। सो it is just regarding the natural disability. Now our fourth technique is intracytoplasmic sperm injection, right. So basically is process mein kya hota guys ki ek single cell hamara male body se nikal liya jata hai and micro needle ke through use egg mein inject kar diya jata hai, right. So iske baad hamara wo egg fertilized ho jata hai. सो आगे के उसमें प्रोसेसेस कैरी आउट होते हैं। बेसिकली ये केस जो होता है जिसमें ये यूज़ किया जाता है मेथड, वो होता है कि जब स्पर्म काउंट मेल में कम होता है या फिर जो होता है स्पर्म प्रोडक्शन मेल में एब्सेंट होता है। जनरली ये मेल इनफर्टिलिटी को हमारा रिड्यूस करता है या फिर कम करके सॉल्व करता है। Now guys, our the last one is one of the very important topic, which is about the artificial insemination. So basically guys, this process is not very popular in our country, right, but still it is one of the process to reduce the infertility. So basically is process mein hota hai ki jo semen hota hai wo sperm ya donor se artificially connect kiya jata hai, कलेक्ट करने के बाद उसे आर्टिफिशियली हमारा वेजाइना में इंसेमिनेट कर दिया जाता है, राइट। इंसेमिनेट का मतलब है कि वेजाइना में रिलीज कर दिया जाता है। जनरली ये भी हमारे मेल इनफर्टिलिटी को रिड्यूस करता है। इसमें एक्चुअली क्यों ये प्रोसेस किया जाता है, इसलिए होता है कि जब मेल पार्टनर इंसेमिनेट नहीं कर पाता है, और रीज़न क्या होता है इंसेमिनेट ना करने का कि उसमें स्पर्म काउंट बहुत कम होता है या फिर एब्सेंट होता है, राइट। सो इस प्रोसेस को यूज़ किया जाता है। बेसिकली ये हमारे कंट्री में ज़्यादा पॉपुलर नहीं है क्योंकि इसमें हाई डॉक्टर्स
क्वालिफिकेशन और एक्सपेंसिव इंस्ट्रूमेंट्स का यूज़ होता है बेसिकली, राइट। बट स्टिल कुछ सेंटर्स हैं हमारे कंट्री में जो इस सर्विस को प्रोवाइड करते हैं और बहुत ही लिमिटेड पर्सन इन तक रीच कर पाते हैं। सो गाइज, इट वॉज ऑल अबाउट टुडेज वीडियो एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। Do like, share and subscribe to my channel for more such interesting video. Till then, bye bye, take care.